तुम्हारी फिर से वीडियो अटक गई है, कैसे तैयार होके गई हो? बाल तो नहीं खोले? हाँ मम्मी बाल नहीं खोले हुए, देखो क्लेचर लगाई हुई हूँ। कहाँ जा रही हो? हाँ वैसे हाँ अभी मेट्रो जा रही हूँ, पहुँचने वाली हूँ इवेंट में। लटे कैसे निकली है तुम्हारी? लटे अंदर करो, लटे। अरे लो भैया लटे अंदर कर ली हैं बस। कहाँ पहुँची हो ये तो बताओ, बार बार फोन क्यों काट देती हो तुम? ओफो, स्टेशन पहुँच चुकी हूँ, मेट्रो स्टेशन पहुँच चुकी हूँ, बार बार कॉल मत करो अम्मी। बताती रहा करो। और ट्रेन आ गई तुम्हारी? हाँ ट्रेन के इंतजार में बैठी हूँ, रुको दिखाती हूँ। ये देखो, अच्छा सब लोग ट्रेन का इंतजार कर रहे हैं, मैं भी इंतजार कर रही हूँ। मम्मी पहुँच गई तू इवेंट में? बताती क्यों नहीं? बताना। हाँ, मम्मी अभी इवेंट पे हूँ, करती हूँ बाद में कॉल। तो ये रेड कलर की लिपस्टिक लगानी अच्छी लग रही जरूरी है थी? अरे इवेंट पे सब ऐसे तैयार होके आते हैं रेड कलर की। अच्छा, माँ को